खून आ गया मोबाइल रिपेयर करते समय। सुबह सुबह कस्टमर एक मोबाइल लाया था वीवो कंपनी का, उसका डिस्प्ले गंदे तरीके से फूट चुका है, उसके अंदर लाइन सब आ चुके हैं। डिस्प्ले बहुत अच्छा रहता था बोला वो, लेकिन ख़राब हो चुका है लाइन्स आके। मैंने खोला, जब स्क्रू पूरा खोल के बैकडोर निकाल के डिस्प्ले क्लीन कर रहा था, जब मेरी मशीन क्लीन करते समय उसकी नाजिल मेरे फिंगर के अंदर घुस गए। ये वाली नाजिल बहुत गंदे तरीके से दर्द ले यार, मेहनती वैसे ही है। फिर से छोड़ के मैं अच्छे तरीके से क्लीन करके नया डिस्प्ले डाल के कस्टमर को दे दिया यार। कस्टमर खुश हो गया। स्क्रीन टच नहीं चल रहा है, मैंने डर गया, फिर से रबर के वजह से हो रहा है। फिर रबर हटा के चेक किया तो चल रहा है स्क्रीन। देखो स्क्रीन चल रहा है। कस्टमर खुश, बाय।